बढ़िया लग गेलै। एज व्हील के जरूरत पड़ते, एज व्हील के जरूरत पड़ते देखो स्लिप करके। अच्छा है, नहीं अभी आपको पहले लगे कौन ही भाई जता के लेता कुछ ऐसी तो फिर तीनों एक दिन जो सही थे है ना। पनीर डाल दिया था पूरा सड़ जेता था। हाँ डाल दिए थे क्या छोड़ देगा सूजी दिखा से अभी एकरा में तो लगा टूटबे ना कर ले है।